नमस्कार दर्शकों, मेरा नाम है ऋतिक उपल और इस समय आप इंडियन ट्रेन सिमुलेटर एक बहुत बढ़िया जो गेम है हैब्रो इंटरेक्टिव ने बनाई है वो मैं आपको हज़रत निज़ामुद्दीन से आगरा कैंट के बीच गतिमान एक्सप्रेस चलाकर दिखा रहा हूँ। ये देखिए, इसके पीछे है P5 और इसको आप डबल हीटिंग में भी चला सकते हैं और एक भी ले सकते हैं। मिनिमम आप इसके 4 कोचेज़ ले सकते हैं, मैक्सिमम 9। ये हम लोगों ने सेलेक्ट किया। ये देखिए, आप स्टेशन रूट्स जब डाउनलोड कर देंगे ये हम आपको दिखा दे रहे हैं। ये देखिए, स्टोर में जाएंगे तो यहाँ पे आपको इंजन्स डाउनलोड करने होंगे, कोचेज़ और चैप्टर्स और रूट। तो ये सब जब आप डाउनलोड करेंगे तो आप ये सब सेलेक्ट करके पलवल में हम लोग स्टॉप नहीं रखेंगे और इसके बाद आप वेदर और अपना टाइम चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग बेगिन कर देंगे। यहाँ इसमें थोड़ा लोडिंग में टाइम लगता है। ये बहुत ही बढ़िया गेम है, इसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ये अप्रॉक्सीमेटली 45 to 50 MB का गेम है। आपने सुना होगा इस गेम में अनाउंसमेंट भी हो रही है, इसलिए मैंने जब अनाउंसमेंट हो रही थी तो मैंने बीच में नहीं बोला। आप सुनिए। अब आप देखिए, कैमरे चेंज भी कर सकते हैं और अब हम लोग ट्रेन चलाने जा रहे हैं। ये देखिए, ये हम लोग हॉर्न भी बजा सकते हैं यहाँ से आप। और ये हम लोग हज़रत निज़ामुद्दीन टू आगरा गतिमान एक्सप्रेस चली और हियर वी गो। देखिए, हमने डबल हीटिंग पे क्लिक किया था, इसलिए देखिए यहाँ पे डबल इंजन से लगे हैं। नहीं तो आप इसको सिंगल में भी चला सकते हैं और कोचेस भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये बिल्कुल रियल इंडियन ट्रेन सिमुलेटर इंडियन रेलवेज की गेम है, समझिए। और देखिए यहाँ पे यमुना ब्रिज, ये देखिए इतना बढ़िया दृश्य ब्रिज के ऊपर। हम इससे कैमरे को आगे पीछे कर सकते हैं। और अगर आपने पलवल पे स्टॉप अगर हम लोगों ने नहीं रखा था इसलिए नहीं होगा। इसकी स्पीड भी गुड है। और ये देखिए, अगर यहाँ पे येलो लाइट हुई तो आपको स्पीड थोड़ी स्लो करनी होगी। और ये पलवल पहुँच गए। और अगर रेड सिग्नल होगा तो आप रेड सिग्नल को जंप नहीं कर सकते हैं। सो वी विल अप्लाई द ब्रेक ऑफ इंजन बिकॉज क्योंकि अगर हम लोगों ने इसको जंप कर दिया तो हम लोग की सिमुलेशन फेल हो जाएगी। और देखिए, यहाँ पे हम लोग के रूट पे गतिमान एक्सप्रेस एक और चल रही है, तो उसको पासिंग के लिए हम लोग को यहाँ पे रोका गया है। और ट्रैक चेंज करके हम लोग को जब ये ट्रैक चेंज होगा तो हमको ग्रीन सिग्नल मिलेगा। और आपको इस रूट पे ताजमहल का भी दीदार होगा। और देखिए, रूट चेंज करेगी ट्रेन। ये देखिए, ये मेरे रूट से ट्रैक चेंज किया और मैं इस पे खड़ा हूँ। ये आप देखिए, कैंप इसमें देख सकते हैं। ये देखिए, जो छोटा सा एक मैप दिखा रहे हैं, ये देखिए, ये इधर से आ रही है। ये देखिए, अब हम लोग कह सकते हैं ग्रीन सिग्नल अप्लाई हो चुका है।
ये देखिए हम लोग का ट्रैक चेंज हो गया यहाँ पर, ये वो रूट अलग है और ये रूट अलग आगरा के लिए जिस पर हम लोग चल रहे हैं। और बस देखिए यहाँ पे आप अपने लेफ़्ट साइड में देखिए यहाँ पे एक नेक्स्ट स्टेशन मीटर्स है जो आप घटता हुआ देख रहे होंगे। ये जब 0 के पास आने वाला होगा तो समझ लीजिए स्टेशन आपका आ चुका है। और आप इसका यहाँ पे फ़ोटो शूट भी ले सकते हैं। देखिए ऊपर पॉज के किनारे एक हम लोग को एक मतलब ऑप्शन दिया गया है, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इसका कैप्चर भी ले सकते हैं आगे या फ्रंट कैमरे से, जिस एंगल पे आप इंजन का कैमरा रखना चाहें। हम लोग स्पीड थोड़ी स्लो करनी होगी। ठीक है, हम लोग आपको ताजमहल भी दिखाएंगे इसी रूट पर। ये बस हम लोग पहुँचने वाले हैं। ये देखिए पहुँच गए। इधर से इस एंगल से आपको प्रॉपरली नहीं दिखेगा, मैं एंगल चेंज करता हूँ। ये देखिए ये इसके पीछे ताजमहल। ये देखिए जो आपको पेड़ दिख रहे हैं और ये थोड़ा फॉरेस्ट सा है, फॉरेस्ट लाइक। इसके पीछे देखिए आप ताजमहल देख सकते हैं पूरा। थोड़ा आगे जाएंगे तो ये आपको पूरा दिख जाएगा। उसमें आपको इलेक्ट्रिक लाइन बिल्कुल रियल जैसे इंडिया में है वैसे आपको दिखेगी, एंड वायर ऑल्सो। और अब आप देख सकेंगे पीछे पूरा ताजमहल। ये देखिए कितना प्यारा दृश्य है। ये देखिए ताजमहल। ये गेम हाइब्रो इंटरेक्टिव ने बनाई है और बहुत ही बढ़िया गेम बनाई है। अब हम लोग आगरा छावनी मतलब आगरा कैंट पहुंचने वाले हैं। स्पीड स्लो ही रखनी होगी। और ये देखिए रेड सिग्नल हो गया तो आप स्पीड स्लो कर लेंगे। और देखिए आगरा छावनी पहुंच गए हम लोग। सो गाइस हम लोग अपने डेस्टिनेशन को वेट कर रहे हैं और यहाँ पे जैसे ही हम लोग अपने करेक्ट जगह रुकेंगे वैसे यहाँ पे लिख के आ जाएगा सिमुलेशन सक्सेस या सिमुलेशन कंप्लीटेड। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर और आइकॉन बेल को बजाना ना भूलें, क्योंकि अगर हम लोग जब कोई वीडियो डालेंगे तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।